हेलो, मेरा नाम राहुल पाटिल है। बड़ौदा से बात कर रहा हूँ मैं, बड़ौदा गुजरात में मेरी पेट शॉप है। 4 साल से बिजनेस के अंदर हूँ मैं। काफ़ी अच्छे क्लाइंट मिले हैं मुझे, हैप्पी कस्टमर मेरे पास काफ़ी ज़्यादा कलेक्शन हो गई है। जैसे कोई कॉस्टली ब्रीड हो गई, चाव चाव, या बाय ऑर्डर आपको बेबीज चाहिए डॉग्स के, तो आप आ सकते हो। काफ़ी कस्टमर मेरे ऐसे आए जिससे मैंने 2 दिन का टाइम लेके उनको अच्छी क्वालिटी में बेबीज दिए हैं। तो आप भी आ सकते हो बड़ौदा गुजरात पेट सेवन में।